क्या आपने कभी सोचा है कुछ लोग सोते समय इतनी तेज आवाज में खर्राटे क्यों लेते हैं? जब हम सोते हैं तो हमारे गले और जीभ की मांसपेशियां रिलैक्स हो जाती हैं। कभी कभी ये मांसपेशियां सांस लेने के रास्ते को थोड़ा संकरा कर देती हैं। जब हवा इस संकरे रास्ते से गुजरती है तो गले के नरम हिस्से वाइब्रेट करने लगते हैं। यही कंपन एक तेज आवाज पैदा करता है जिसे हम खर्राटे कहते हैं। खर्राटे ज्यादातर तब आते हैं जब व्यक्ति पीठ के बल सोता है, वजन ज्यादा होता है या नाक बंद होती है माँ। लेकिन अगर खर्राटे बहुत ज्यादा आते हैं तो यह नींद से जुड़ी बीमारी का संकेत भी हो सकता है। तो अगली बार जब कोई खर्राटे ले तो समझ जाइए उसके गले में हवा वाइब्रेट कर रही है।